आवारा कुत्तों पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ गया है। जी हां, सुप्रीम कोर्ट ने आवारा कुत्तों के मामले पर बड़ा फैसला सुनाते हुए कहा है कि शेल्टर होम से सभी कुत्तों को छोड़ा जाए, केवल हिंसक और बीमार कुत्ते ही वहां रहेंगे। नसबंदी के बाद कुत्तों को छोड़ने का आदेश दिया गया है। कोर्ट ने यह भी कहा कि सार्वजनिक स्थानों पर कुत्तों को खाना खिलाने की अनुमति नहीं है। फिर से सुन लीजिए, नहीं है अनुमति सार्वजनिक स्थानों पर कुत्तों को खाना खिलाने की, और इस संबंध में कानून बनाने की आवश्यकता पर भी जोर दिया है। आवारा कुत्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का यह बड़ा फैसला है। कोर्ट ने इस संबंध में न केवल दिल्ली बल्कि अन्य राज्यों को भी नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने आदेश देते हुए कहा है कि नसबंदी के बाद कुत्तों को छोड़ना होगा। कोर्ट ने कहा कि किसी भी सार्वजनिक स्थान पर कोई कुत्ते को खाना नहीं खिला सकता है। वहीं शीर्ष न्यायालय ने इस संबंध में कानून बनाने की भी वकालत की है। इस वक्त का यह सबसे बड़ा फैसला है, इस वक्त की सबसे बड़ी न्यूज। इस फैसले के साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त के उस फैसले पर रोक लगा दी है जिसमें दिल्ली एनसीआर के सभी आवारा कुत्तों को शेल्टर होम में भेजने का फैसला दिया गया था। कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि कुत्तों को शेल्टर होम में नहीं रखा जाएगा, उनकी नसबंदी के बाद उन्हें छोड़ दिया जाएगा। हालांकि बीमार और आक्रामक कुत्ते जो हैं उन्हें शेल्टर होम में ही रखना होगा। जस्टिस विक्रम नाथ की अगुवाई में 3 जजों की पीठ ने यह फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भी इस संबंध में नोटिस जारी किया है। सार्वजनिक स्थानों पर कुत्तों को खाना नहीं खिला सकेंगे, यह इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। शीर्ष न्यायालय ने हर जो म्यूनिसिपल ब्लॉक होते हैं, कम्युनिसिपल ब्लॉक होते हैं, वहां पर आवारा कुत्तों को खाने के लिए अलग से जगह बनाने की बात कही है। कोर्ट ने निर्देश देते हुए यह भी कहा है केवल निर्धारित जगहों पर ही कुत्तों को खाना दिया जाए, किसी भी सार्वजनिक स्थान पर कुत्तों को खाना नहीं खिलाया जाएगा। अगर ऐसा करते कोई पाया जाता है तो उसके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। इतना ही नहीं, कुत्तों को जहां से उठाया गया वहीं छोड़ना होगा। कोर्ट ने स्पष्ट किया है कि कुत्तों को जहां से उठाया गया है उसी स्थान पर रिलोकेट किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी सार्वजनिक स्थान पर कुत्तों को खाना नहीं मिलेगा, जो जहां से उठाया गया है वहीं रिलोकेट किया जाएगा, और शिकायत के लिए एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया जाएगा। इस वक्त की यह सबसे बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने आवारा कुत्तों के मामले पर जो फैसला सुनाया है वो फैसला हम आपके सामने रख रहे हैं। नसबंदी के बाद कुत्तों को छोड़ने का आदेश दिया गया है। क्या आप सुप्रीम कोर्ट की इस राय से इत्तेफाक रखते हैं, संतुष्ट हैं? आपकी राय का इंतजार रहेगा। जय हिंद।